हेलो। हाँ दोस्त, कैसे हो रे? मैं कैसा हूँ वो? मैं बढ़िया हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और बताओ, हाल चाल कैसा है तुम्हारा? क्या चल रहा है? ओ, अच्छा। अरे दोस्त, सुनो ना। कल तुम मेरे घर तरफ आए थे क्या? अच्छा, वो सब छोड़ो, सुनो इधर। तुम्हारा दोस्त साथ में है क्या? ओ, साथ ही में है। अरे हम क्या बताएं, उसकी जो जीएफ नहीं है। हाँ, उसी से कुछ इम्पोर्टेंट बात करना चाहती है। हाँ, तो तुम एक काम करो ना। उसको कॉल दो। हाँ, उसको कॉल दो। कॉन्फ्रेंस कर देते हैं, बात कर लेगा वो। अच्छा, कॉल नहीं उठा रही है तो अपने से लगा लेना, ठीक है? हाँ, लगा लेना अपने से और बात कर लेना। हाँ, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, रखते हैं कॉल। ठीक है, बाय।